आपने कभी नोटिस किया है कि बिल्डिंग के कॉलम्स का ओरिएंटेशन इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है? चलिए सिंपल टर्म्स में समझने की कोशिश करते हैं। कॉलम्स का क्रॉस सेक्शन यूजुअली रेक्टेंगुलर होता है और बीम्स के कंपैरिजन में उनकी विड्थ ज्यादा रखी जाती है ताकि लोड प्रॉपर्ली ट्रांसफर हो। लेकिन कुछ सिचुएशंस में कॉलम का क्रॉस सेक्शन ज्यादा चाहिए होता है ताकि डिजायर्ड लोड कैरिंग कैपेसिटी मिल सके, और क्योंकि कॉलम की विड्थ लिमिटेड होती है, रिक्वायर्ड क्रॉस सेक्शन अचीव करना मुश्किल हो जाता है। ऐसे केसेस में कॉलम का डेप्थ बढ़ाकर रिक्वायर्ड क्रॉस सेक्शन अचीव किया जा सकता है। इस वजह से कॉलम को सही तरीके से ओरिएंट करने में प्रॉब्लम आ सकती है, और इससे अवॉइड करने के लिए हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान में रखने चाहिए।